दिस इज़ अ केस ऑफ अम्बिलिकल हर्निया। वैसे तो यहाँ पर पैरा अम्बिलिकल हर्निया कॉमन होता है। पैरा अम्बिलिकल हर्निया वो होता है जो ये जो अम्बिलिकस नज़र आ रही है, अम्बिलिकस नज़र आ रही है, नाफ जो नज़र आ रही है, ये थोड़ी सी ही ठीक होती है और थोड़ा सा हिस्सा इसकी ये दीवार बना रही होती है हर्निया की, लेकिन ये सारा एरिया ही ये हर्निया में है, सारी दीवार नाफ की शामिल हुई है, तो इसको अम्बिलिकल हर्निया बोलेंगे। ये कब से है आपको? कब? साल हो गया है। पहले छोटा सा था, फिर ये पहले अंदर चला जाता था क्या? अभी भी अंदर चला जाता है। एक खांसी करें ज़ोर से। ये देखें, ये कफ इम्पल्स पॉजिटिव थी, जैसे खांसी की है पेशेंट ने तो ये फूल गई है ये जगह। और हर्निया की डेफिनेशन ही यही है कि प्रोट्रूजन ऑफ ए वाल या वाल ऑफ ए विस्कस, थोड़ा सा हिस्सा जो बाहर निकले किसी सुराख से, और कफ इम्पल्स इसमें पॉजिटिव होती है। इसको अब हम रिड्यूस भी कर सकते हैं, रिड्यूस भी इसमें किया जा सकता है। इसको आप इसको अंदर डालें, अंदर डालते हैं लेफ़्ट हैंड से अंदर करें इसको। ये रिड्यूस करने का पेशेंट को ज़्यादा पता होता है कि किस तरह रिड्यूस करना है। फिर इसके कंटेंट होते हैं, या तो इसमें चर्बी मोमेंटम होता है या फिर इसमें अंतड़ियाँ आई हुई होती हैं, वो फिर फंसने के चांसेस होते हैं। इसलिए ऐसे इसका फिर ऑपरेशन से ही इसको ठीक किया जाता है। बहुत हद तक ये पहले खुद चला जाता था, अब थोड़ा सा जाता है या सारा भी चला जाता है। चला गया, ये देखते हैं जी, ये अब सारा है, थोड़ा सा भी फिर भी मोमेंटम फील हो रहा है, चर्बी इसमें है। और ये डिफेक्ट भी इस तरह फील कर सकते हैं, लेकिन पेशेंट को पेन ना हो तो आप इसको कर सकते हैं। 1 फिंगर डिफेक्ट है। खांसी करें दोबारा। ये है कफ इम्पल्स। शुक्रिया।